नागपूर जिल्ह्याच्या वतीने ही आमची पत्रकार परिषद आयोजित करण्यात आली आहे या पत्रकार परिषदेचे सर्वात महत्वाचं म्हणजे आमचे महाराष्ट्र निर्माण समिती नागपूर जिल्ह्याचे अध्यक्ष माननीय समितीचे राज्य सर संदीप शिंदे सर नागपूर जिल्ह्याचे कार्याध्यक्ष गौरव आळणे प्रधान सचिव अशोक आणि स्वतः मी प्रधान सचिव विनोद मुली पवार आणि दत्तात्रय नगर शाखेच्या बामणपुरलीवर ताई आणि सोबतच दक्षिण नागपूर शाखेच्या कार्याध्यक्षा अशु सखना ह्या इथे मंचावर उपस्थित आहेत सोबतच आमच्या कार्यकर्त्यामध्ये दत्तात्रय नगर शाखेचे उपाध्यक्ष शरद वाजखेडे कोराडी शाखेचे ओम सर गायकवाड सर आणि डोगरे सर प्रतिभा कोमराकडे असे सर्व इतर कार्यकर्ते उपस्थित आहेत पत्रकार परिषद ज्या मुद्द्यावर आयोजित करण्यात आले त्याचं सेंटर तुम्हाला दिलेलं आहे प्रश्न असा आहे की शिक्षणाच्या क्षेत्रात आता आपण पत्रकारांचं शिक्षण मी घेतलेलं आहे पत्रकार म्हणून मी काम केलेलं आहे दिनांक वीस जानेवारीला हित पेपरमध्ये एक न्यूज आली तर मी वाचून दाखवतो तुमच्याकडे त्याचं डॉक्युमेंट आहेच

for exams like JEE, NEET, Civil Services, Armed Forces, HSC, and SSC among others. To facilitate them, the word pe thoda gaur kijiye. To facilitate them to seek blessings. Managing committee of the Devalaya has appealed to the parents of students to enroll their wards name with that uh, with the टीम मॅनेजर पॅरेंट्स टेम्पल मॅनेजर पॅरेंट्स आर ऑल्सो अपील टू ब्रिंग देअर वॉर्ड्स अलँग विथ देअर एक्झाम अँड ॲडमिट कार्ड्स ऑर रिलेवंट डॉक्युमेंट्स टू बी प्लेस्ड ऑन द फीट ऑफ मा सरस्वती फॉर प्लेसिस ही न्यूज वाचून आम्ही आवाज सांगतो आपण पुरोगामी महाराष्ट्र ह्या देश ह्या राज्यामध्ये राहतो आणि पुरोगामी महाराष्ट्रात राहत असताना आपण संविधानाच्या कलम एक्कावन्न क विरोधात असं हे स्टेटमेंट आहे त्या मुलांना दैववादी बनवण्याचा हा घाट रचला जात आहे तर आम्ही आमच्या कार्यकर्त्यांमध्ये याची चर्चा केली आणि कुठेतरी याचा प्रोटेस्ट झालं पाहिजे अशा प्रवृत्तीला आळा बसला पाहिजे आपल्या पुढच्या पिढीला विज्ञानवानी बनवायची गरज असताना संविधानात सांगितल्याप्रमाणे परंतु काही लोक काही अंधश्रद्धाळू लोक ह्या नव्या पिढीला म्हणजे दैववादी बनवते त्यांना दैवावर आधारित आपण त्यांचं जे भवितव्य आहे ते करते आणि त्यांना बनवण्याची ही घाट रचलेला आहे तर अशा प्रवृत्तीला आळा बसवण्यासाठी आपण आवाज उठवण्यासाठी ही पत्रकार परिषद बसवली त्यानंतर त्यांनी तर त्याच्यावर कोटी केली की हे पाम्पलेट छापले देवालयात नाही आणि त्याची फी ठेवली आहे अभिषेकाने एक हजार आणि सहाशे रुपये तर ते पेरेंट्स कडून ते पैसे उकळणार आहे आणि त्या पिढीला विज्ञानवादी म्हणजे वरती न जाता खालती ढकलण्याचा पहा प्रयास आहे आणि आपल्या बहुजन लोकांना जे की काहीतरी करून नोकऱ्या मिळवतील काही व्यवसाय करतील काही पुढे जातील काही वैज्ञानिक बनतील अश्य न होता तुम्ही तो दैव बना हा हा घाट सरासर प्रकार को नमस्कार विषय आपको बताया है देखिए हमने इसका संज्ञान लिया महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति किसी भी प्रकार की श्रद्धा के खिलाफ नहीं है लेकिन अंधश्रद्धा के खिलाफ जरूर जो प्रैक्टिस है जो रूढ़ी है जो प्रथा है और जो समाज को भरोसी जाती है उसके खिलाफ है जो गलत पड़ोसी जाती है एक तरफ माँ बाप अपने बच्चों को पढ़ा करके क्लासेस लगा करके यही की तैयारी करवाते हैं कॉलेज में तो पढ़ाई हो नहीं रही स्कूल में तो पढ़ाई हो नहीं रही प्राइवेट स्कूल प्राइवेट कॉलेज मोटी मोटी फीस लेते हैं और उसके बाद भी बच्चे को ट्यूशन पढ़ना पड़ता है कॉलेज भी अटेंड करना पड़ता है वो तैयारी करता है वो रात दिन अभ्यास करता है, पढ़ता है कि भाई मैं इंजीनियर हो जाऊंगा डॉक्टर हो जाऊंगा सिविल सर्विस एग्जामिनेशन तक लिखा है तो ऑफिसर और यहाँ पर एक ऐसी बात सामने लग के रखा दी जाती है और बाकायदा रजिस्ट्रेशन मांगा जा रहा है कार्ड लेके आइए हम मा सरस्वती के पैर पर रखेंगे आपका एग्जाम अच्छा जाएगा आपके भविष्य के लिए बहुत अच्छा होगा क्या यह वैज्ञानिक दृष्टिकोण है क्या यह संविधान के अंदर में हमको जो बोला है साइंटिफिक टेम्पल लेकर आगे बढ़ना है जो बच्चे ने पढ़ाई किया है बच्चे ने सब कुछ तैयारी किया है वो एक तरफा रह गई इनके होम और हवन करने से सोलह सौ सो रूपये का रजिस्ट्रेशन करने से क्या वो एग्जाम पास होगा और जो बच्चा अगर यह ऐसा करता भी है और वो जीवन में आगे बढ़ता भी है क्या वो अपने जीवन का सक्सेस अपने ज्ञान को पढ़ाई को अपने नॉलेज को अपने माँ बाप के अथक प्रयास के वो जो पैसे भरे हुए क्लासेस की वजह से उन्होंने और उसको ज्ञान मिला जो जो मास्टर्स ने ने उनको पढ़ाया, ने उनको पढ़ाया पढ़ाया गुरुओं उसको देगा कि माँ सरस्वती के आशीर्वाद को देगा कि मैं मा मां सरस्वती की वजह से आई ऑफिसर बन गया इंजीनियर बन गया डॉक्टर बन गया पढ़ाई कहां गई ज्ञान कहां गया हमें पुरानी प्रथा याद है मां जब बच्चा स्कूल जाता था हम भी छोटे थे माँ दही खिलाती थी, थी, थी हमारे, तो जाने के कि तेरा परीक्षा अच्छा जाए क्यों? क्योंकि वो दही से दिमाग शांत रहता था उतर पुथल उसमें कोई अंधश्रद्धा नहीं थी उसमें था कि भाई आप अपना डर ना जाओ पेपर देते वक्त घबरा ना जाओ कुछ हो तो आपका मन शांत रहे ठंडा रहे, रहे आपका दिमाग ठंडा रहे तब तो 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 आप जाते शुभ होता है ये तो धर्मांतरकों ने चिपका दिया और सब बाद में उसकी लेकिन उसका असली साइंटिफिक रीजन ये है कि आपका मन शांत है ये पढ़ाई एक तरफ अच्छी चीज है पढ़ाई के वजह से बच्चा अपनी तार जा रहा है पर ये ऐसा एडवर्टाइजमेंट देना कॉन्ट्रेक्ट छापना उसमें फीस लिखना उसमें अकाउंट नंबर लिखना उसमें डोनेशन डालने के लिए लिखना उसमें पेरेंट्स को बोलना कि आगे करे सब कुछ काम मुझे लगता है ये देश के संविधान के खिलाफ है ये देश के संविधान के साइंटिफिक टेम्पर के खिलाफ है और किसी न किसी तरीके से अंधश्रद्धा फैलाने की बातचीत समाज के अंदर में है हम इसका विरोध करते हैं हम सारे पेरेंट्स से आपके माध्यम से अपील करना चाहते हैं कि आप इस सब अंधश्रद्धा में ना पड़े अपने बच्चे की मेहनत के ऊपर में विश्वास रखें वो बच्चा भी अपनी मेहनत के ऊपर में विश्वास रख करके अपना एग्जाम दे और सब कुछ करे बिल्कुल उसकी और उनके देवता के साथ श्रद्धा है हमें उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई दिक्कत भी नहीं है लेकिन सिर्फ उस श्रद्धा के वजह से ही मैं पास होऊंगा या मेरे अच्छे नंबर आएंगे यह बिलीव करना कहीं ना कहीं हमें पीछे ले जाता है कहीं ना कहीं हमें रूढ़ीवादी प्रथावादी बनाता है हम इस चीज के खिलाफ विरोध प्रकट करते हैं और इसका हम संज्ञान लेते हैं और इसको हम अपील करते हैं लोगों से जिन लोगों ने ये कहते छापा वो अपेक्षा तो कर रहे हैं कि वह काफी सारे लोग आएंगे और ऐसा प्रैक्टिस चालू हो जाएंगी एक बार इनकी चालू सक्सेसफुल हो गई तो फिर और दूसरी संस्था खड़ी होगी और तीसरी संस्था खड़ी होगी हम हर वक्त विरोध करेंगे इसका हम हर वक्त इसका अपोजिशन ही करेंगे क्योंकि इससे कुछ नहीं होता मैं खुद सिविल इंजीनियर हूं मैं खुद पढ़ा लिखा हूं मैं खुद अपनी मेहनत से पढ़ा लिखा हूं

या ठिकाणी आय विटनेस आहेत त्यांनी ऑलरेडी फी भरलेली आहे आणि त्यांचा स्टुडंट परीक्षेमध्ये पण पर बसणार आहे आणि तो जर पास नाही झाला तर त्याच्यावर गुन्हा मंदी दाखल करणार आहे संस्थापक डॉक्टर आनंद ढोबळे मी त्यांना पहिले फोन केला त्याचे मध्ये तिघा प्रमुख आहे वन ऑफ द इम्पॉर्टंट प्रमुख आनंद जोशी आहे मी त्यांना फोन केला की माझ्या मामे भावाचा मुलगा एल एल बी बारावीनंतर करतो आहे आणि तिसऱ्या सेमिस्टरला आहे म्हणजे सहा सहा महिन्यातली सेमिस्टर राहतात तर म्हटलं तो, तो गावखेड्यातला आहे मराठी वाला आहे आणि नापास होतो नेहमी ती महिन्याच्या परीक्षेत कॉलेजची परीक्षा राहते ना तर ती त्याची ह्याच्यातही नापास होतो तो होऊन जाईल म्हणे मग मी त्याला घेऊन गेलो त्याचं नाव आहे भावेश अमरावती जिल्ह्यातला खात आहे तो तो माझ्याकडे कामही करतो नोकरी करतो आणि तो ऑनलाईन काय करतो कॉलेजमध्ये जाता तुम्ही घेऊन गेलो एक सर्व डॉक्युमेंट दिले सहाशे रुपये चेक ती झाली मुद्दा आणि म्हणे ठीक आहे ऑनलाईन जमा झाला की तुम्ही दोन तारखे आठ वाजता या आणि बारापर्यंत यज्ञ आहे नक्की हमकात पास होईल का म्हणतो मग मी आणखी लोकांच्या आणि वगैरे वगैरे तर हो म्हणाले विक्षिप्त आहे ते गेले नाही त्याच्याकडे माझ्या त्या तो जो एल एल पी करतोय बारावी नंतरचा आणि मी तीन किंवा चार तारखेला म्हणेन की दोन तारखेला मी पण आपलं शेवटचा कॉलेज बदलत आणि तपासणार तर मी तीन किंवा चार तारखेला तक्रार करणार आहे तुम्हाला सांग लिखित याआधी अनेक बाबांच्या विरुद्ध मी तक्रारी आहे विरोधी कायदा बनला आहे या कायद्यानुसार कलम दोन नुसार हा गुन्हा ठरतोय की ही दिशाभूल करणं आणि फसवणुकीचा गुन्हा त्याच्यावर लागतो आणि हा गुन्हा ठरत असल्यामुळं आम्ही कोर्ट तिडकीनं सांगतो मागच्या काही दिवसाआधी प्रत्येक पोलीस ठाण्यामध्ये अंधश्रद्धा निर्मूलन समितीचं एक कक्ष बनलं होतं तर ज्या परिसरात अशी घटना घडते तिथल्या पोलीस स्टेशननी त्यावर जाऊन चौकशी करून त्याच्यावर गुन्हा करायला पाहिजे हे त्यांचं काम आहे आमचं लोकांना शहाण करण्याचं काम आहे दिशाभूल करणं हे आमचं सांगणं हे आमचं काम आहे महत्वाची गोष्ट सांगतो महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समितीने गेल्या पस्तीस वर्षापासून एकवीस लाखाचं आव्हान केलेलं आहे की जे आता आनंद डोबळे यांनी याच्या नातेवाईकाच्या मुलाला जर पास झाला तर असे दहा विद्यार्थी देऊ त्यांनी दहा विद्यार्थी उत्तीर्ण करून दाखवावे आणि एकवीस लाखाचं बक्षीस महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूल समितीकडून घेऊन जावं हे खुलं आव्हान आहे आमचं आतापर्यंत कुणी हे जिंकलेलं नाही आहे इसके लिए जो उनके परिवार ने पिछले एक या डेढ़ साल से दो साल से जो भी मेहनत की है तो क्या ये यज्ञ हवन करने से उनकी मेहनत पानी में नहीं जाएगी और जिन्होंने फीस भरी है उस मेंस की या जो भी है नीट परीक्षा परीक्षा की जो या बच्चे जो जो बच्चे भी कर रहे हैं उनकी वो फ्री में तो नहीं हो रही है उसका पैसा गया है परिवार का पूरा परिवार उसमें इन्वॉल्व हो रहा है आज का आपने देखा कि शिक्षा का जो स्तर है उसमें आजकल पूरा परिवार का परिवार इन्वॉल्व होता है उनकी पूरे साल भर की मेहनत रहती है डेढ़ डेढ़ दो दो साल की मेहनत रखी है और क्या सही में कोई यज्ञ और हवन करने के बाद में पास हो जाएगा अगर ऐसा होता है तो फिर बहुत तो फिर क्या बात है? बच्चों ने पढ़ाई भी नहीं करना चाहिए और उसको अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो देखिए ये एक षड्यंत्र है क्योंकि पिछले एक डेढ़ साल से जिन लोगों ने जिन बच्चों ने मेहनत की है फीस भरी है उनके दिमाग को एंड एग्जाम के समय में एन परीक्षा के समय में उनके परिवार को डिस्टर्ब किया जा रहा है मानसिक तौर पर यह मानसिक तौर पर डिस्टर्ब करने वाली प्रक्रिया है होमोहवन और इससे अगर वो डिस्टर्ब हो गया तो उसमें एक चलचल और डर का माहौल रहेगा और वो अपनी परीक्षा सही ढंग से नहीं दे पाएगा और उसके परिवार के भी लोग खास करके महिला उसकी माँ अगर है बच्चे की माँ तो सबसे ज्यादा उसमें डिस्टर्ब होंगी घर की महिलाएं डिस्टर्ब होंगी उसमें और उनकी मानसिक स्थिति इस वजह से खराब होगी कि हमने साल दो साल से जो इसके पीछे मेहनत की है क्या उससे ही बच्चा पास नहीं होगा फिर अभी वो द्विधा मनस्थिति में रहेंगे उनकी अभी द्विधा मनस्थिति है ये एडवर्टाइज आने के बाद में उनकी मैंने कुछ लोगों से बात की इस विषय पर तो वो माए समझ नहीं पा रही है कि हम क्या करें करके जाए या न जाए क्या करें फिर कुछ लोगों का ये हो रहा है कि चलो सोलह दे दो होगा तो होगा नहीं तो नहीं होगा हमने तो पढ़ाई की है ऐसी भी मैंने कई महिलाओं से बात की है तो उनकी ये विधा परिस्थिति हो गई है कि तो क्या करें तो क्या ये एक तरह का षड्यंत्र नहीं है उनके दिमाग पर आप उनके दिमाग को तो गुलाम बनाना चाहते हैं करना रहे थे करना पाजे ऑलरेडी

और जाकर के वो उनका एडमिट कार्ड और जो कुछ है उसके चरणों में रखेंगे और उसके बाद अगर बच्चा फेल होता है तब सवाल उठेगा कि ये इन्हों, इन्हों क्लेम इन्होंने फ्रॉड किया इन्होंने इसके इसके कुछ हुआ नहीं तब आपका केस कोर्ट और सब चालू होगा लेकिन उसमें किसी ना किसी विक्टिम सामने आना चाहिए बात हटनी चाहिए हम जरूर उसके पता शर, सर सर असं म्हणता येईल का की हे सगळं जे चाललं हे संविधानाच्या विरोधात चाललंय ऑलरेडी संविधान हा तर हा संविधानाच्या विरोध मग मग हे संविधानाला मोडण्याचा प्रयत्न आहे संविधानाला मानत नाही हे सिद्ध होत आहे का यावर आणि त्याचं हे प्रमाण देत आहे संविधानाची

वहाँ के कपड़े पहन करके कि यहाँ पर शौचालय का सामान शौच भी हो रहा है पानी के अंदर में कैसे लोग ना रहे यहाँ पर और उनकी उनकी क्रिटिसिजम होती है उनको बोला जाता है कि ये सनातन धर्म के खिलाफ है ये ऐसे है ये वैसे है खुद शंकराचार्य जी ने बोला है कि ये पानी नहाने लायक नहीं है नहीं है फिर क्यों कर लोगों को स्नान करने दे रहे हैं यहाँ आप स्विमिंग पूल में जाते हो जहाँ पे पानी चेंज होता है जहाँ पर सब कुछ होता है आपको पहले बाथरूम में में पड़ता है बाद में पानी में जाना पड़ता है पानी बहुत पुराना हो गया, तो बीमारियां होती है तो गंगा तो राजीव गांधी जी के जमाने से सफाई चालू है बीस हजार करोड़ का कई हजारों लाखों करोड़ खर्चा हो गया साफ हुई क्या साफ हुई क्या अभी भी तो ये सरकार चला ही नहीं है सफाई का अभियान साफ नहीं हुई है और आप बोलते करोड़ों लोगों ने स्नान किया एक डाटा एक डाटा आता है लेकिन यह डाटा आ रहा है कि फिजिशियन के पास कितने लोग बीमारी होकर के गए वहां से कितने लोग वहां पे ये डाटा कभी नहीं आएगा सक्सेस स्टोरीज आएगी लेकिन ये स्टोरीज नहीं आएगी क्योंकि सर सर असं असं म्हण असं म्हणता येईल का की तो आय टी आय टी म्हणजे आय आय टी झालेला पर्सन जर त्या त्याकडे वळला तर इतर पण जे एज्युकेटेड मुलं आहेत त्यांना वळवण्याचा प्रयत्न करत आहे असा काही प्रकार आहे का मन वळवण्याचा प्रयत्न चालला आहे असं म्हणायला हरकत नाही